और इधर श्योपुर में आईबीसी 24 की खबर का बड़ा असर देखने को मिला है। स्कूल में सोते मिले शिक्षक पर कार्रवाई की गई है। कलेक्टर ने शिक्षक को निलंबित कर दिया है। विजयनगर क्षेत्र का ये पूरा मामला बताया जा रहा है। स्कूल में शिक्षक का सोते हुए वीडियो वायरल हुआ था। ये खबर हम आपको दिखा रहे हैं लगातार। श्योपुर से आईबीसी 24 की खबर का बड़ा असर आपको दिखा रहा है। यहाँ पर स्कूल में शिक्षक का सोते हुए वीडियो वायरल हुआ था। ये खबर हमने आपको दिखाई थी और अब इस खबर पर बड़ा एक्शन ले लिया गया है। शिक्षक पर कार्रवाई की गई है। कलेक्टर ने टीचर को निलंबित कर दिया है। विजयपुर क्षेत्र का ये पूरा मामला बताया जा रहा है, जहां पर एक स्कूल में शिक्षक का सोते हुए वीडियो वायरल हुआ था।